ये जो अचानक से हिक करके हिचकी आती है ना, तुम्हें लगता होगा कि कोई याद कर रहा है, पर इसके पीछे का साइन सुनकर होश उड़ जाएंगे। असल में तुम्हारी फेफड़े के ठीक नीचे एक मसल होती है डायफ्राम। जब तुम टेंशन में होते हो, जल्दी जल्दी ठूसते हो या फिर सोडा पी लेते हो, तो ये मसल अचानक से झटके से टाइट हो जाती है। इससे हवा एकदम तेजी से घुसती है, पर रास्ते में ही तुम्हारे वोकल कॉर्ड अचानक से स्नाफ होकर लॉक हो जाती है। तभी जाके निकलता है ये अजीब सा हिक साउंड। इसे ठीक करने का निंजा टेक्निक है, बस सांस अंदर रोको और धीरे धीरे सॉलो करो, तुम्हारी नर्व्स तुरंत शांत हो जाएंगी। तो कर दो शेयर इसे अपने उस भुक्कड़ दोस्त के पास जो खाना खाता नहीं है, भाई सीधा निकल जाता है।